गाइस गांव में बिजनेस करने के लिए हम बनवा रहे हैं डेयरी फार्म, जिसका कि आज है 11वां दिन। आज हम डालने वाले हैं अपने डेयरी फार्म में मुर्रम, जिसका कि कल हमने एक डंपर मंगवा लिया था। तो आज हम उसे डेयरी फार्म में डालने के लिए ट्रैक्टर और लोडर लेकर आ जाते हैं मुर्रम के ढेर के पास। फिर लोडर से मुर्रम को ट्राली में भरने लग जाते हैं। थोड़ी देर में ही लोडर ने मुर्रम को ट्राली में भर दिया। तो हम इसको लेकर आ जाते हैं अपने डेयरी फार्म पर और इस ट्राली को यहाँ पर खाली कर देते हैं। ऐसा करके आज हमने अपने डेयरी फार्म पर एक डंपर मुर्रम को डाल दिया, जिसमें की पूरी 9 ट्राली भरी। कल हम इस मुर्रम को बराबर करेंगे और अभी 2 और पाइप गाड़ने हैं। फिर इसके बाद हम इसके ऊपर शेड बनाएंगे।